हेलो हेलो हेलो। खुला है। हाय ब्रो, व्हाट्सअप ब्रो। अरे डीजे चोमू। Yeah bro, तू फ्रांस से कब आया? Yesterday bro, and bro, it's not DJ Chomu, it's DJ Shomu bro। अरे हाँ भाई, एक ही बात है। तू ये बता, अचानक इंडिया कैसे आना हुआ? You know bro how dads are. After I completed my course from France of DJ, my dad called me back here in India bro। Oh अच्छा अच्छा। But listen bro, I came here to ask you for the movie। अच्छा, मुझे मूवी में कास्ट कर रहा है क्या? Bro, I don't like jokes bro। I just saw this poster of this movie called, what's this name? Kabir Singh bro। I just love that character। I wanna watch the movie। Come let's go, we'll watch that movie। Come on bro। अच्छा, पर यार अभी तो मैं उत्तराखंड जा रहा हूँ, तो अभी थोड़ा मुश्किल हो सकता है, तो सॉरी। Bro, your long lost friend just came from France and why are you going to Uttarakhand bro? अरे वो एक्चुअली उत्तराखंड में कालागढ़ डैम है ना, तो मैं वहाँ जा रहा हूँ वो देखने के लिए। क्या है ना कि वहाँ पे सिविलियंस को परमिशन नहीं रहती है और पापा को मिल गई परमिशन, तो मैं इसलिए जा रहा हूँ। ओके देन, बट व्हाट अबाउट द मूवी ब्रो? कल चलते हैं ना, कल फ्री हूँ मैं, कल चलते हैं। ओके ब्रो, प्रॉमिस विल गो टुमारो राइट? अरे हाँ हाँ पक्का प्रॉमिस। ऑलराइट ब्रो, सी यू देन। नाउ आई गॉटा गो। ओके ब्रो, बाय, मिलते हैं। कल का तो मूवी प्लान बन गया है, अभी मैं तैयार हो जाता हूँ कालागढ़ जाने। रेड ब्लैक परफेक्ट कॉम्बो। When I met you, when we started off, it sure was a different kind of love. Should I get up? Should I get up and run? Stop dead right before it had been. तो अभी गाड़ी ख़राब हो गई है और हमें अभी गाड़ी से बाहर निकाल दिया गया है और बहुत तेज़ गर्मी हो रही है। अभी वेट कर रहे हैं, गाड़ी जब सही होगी तो फिर जर्नी विल रीस्टार्ट अगेन। तो ये है मेन गेट कालागढ़ डैम में जाने के लिए, और यहाँ पर कुछ एंट्री को लेकर फट्टा हो गया था, बट फाइनली वी गॉट द एंट्री एंड दिस इज कालागढ़ डैम। और इतनी तेज सीढ़ियाँ चढ़ने के बाद हो सकता है आपकी सांस फूल जाए। बाय द वे, फोटोग्राफी इजंट अलाउड है, पर हम तो हैं ही खतरों के खिलाड़ी। एंड दिस इज द प्लेस जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बनती है, बट वी डिडंट गेट द एंट्री क्योंकि दिस कम्स अंडर उत्तराखंड गवर्नमेंट। और यहाँ आप डैम के पास के बस नज़ारे देखें। From the get-go to the final blow, yeah, you've ये मेरे पीछे टॉप मोस्ट पॉइंट कालागढ़ डैम। वैसे टॉप मोस्ट पॉइंट से आवाज़ एको भी होती है। हेलो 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 हेलो। और ये जो आप बोट देख रहे हैं, यहीं से पीएम मोदी ने बोट राइड ली थी टू डिकाला ऑन 13 Feb 2019। इसके बाद वी वेंट इनटू द टनल, जो कि काफ़ी नीचे थी। we'll love like we don't care. और क्या मैंने आपको बताया है कि टेम्परेचर इस टाइम अराउंड 36 to 37 डिग्री था? खैर, एंड दिस इज द टनल। और रास्ते में आपको क्रोकोडाइल और टर्टल भी दिख सकते हैं। कैमरा में सही से नहीं दिख रहा है, बट दे वर देयर। फिर इसके बाद हम गए देखने कालागढ़ के छोटे भाई सैडल डैम, और वहाँ से जो नज़ारा दिख रहा था वो सिर्फ यहाँ आके ही एक्सपीरियंस हो सकता है। It sure was a different kind of love. अब यहाँ आए हैं तो थोड़ा ट्रैक करके किनारे पे तो जाना बनता है। तो अभी हम ऊपर से उतर के आ गए नीचे, और आप बस नज़ारे देखें। Had begun. I was the morning dove, and you were the heart chasing me through the air. You loved like you didn't care.
और फिर हम लोग वापस जा ही रहे थे टू मुरादाबाद, बट एक और डैम देखने के लिए रुक गए, विच इज़ खो बैरेज डैम।